सर्दी खांसी की समस्या काफ़ी आम है जो कभी न कभी हर किसी को परेशान करती है। इससे छुटकारा पाने के लिए आयुर्वेदिक घरेलू उपाय काफ़ी मददगार साबित होते हैं। आज दुनिया भर में जिस तेजी से विकास हो रहा है उसका गंभीर प्रभाव मौसम पर पड़ रहा है। लगातार बढ़ रहे प्रदूषण और हमारी खराब जीवन शैली मिलकर हमारी सेहत को बर्बाद करने में लगे हैं। इससे हमारा इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो रहा है और हम आसानी से सामान्य सर्दी खांसी और वायरल बुखार की चपेट में आ जाते हैं। आयुर्वेदिक दवाओं और उपायों का कई सालों से विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं और गंभीर बीमारियों के इलाज में उपयोग किया जा रहा है और वो असरदार भी साबित हुए हैं। आयुर्वेद को सर्दी और फ्लू जैसे लक्षणों को कम करने के लिए भी शक्तिशाली माना जाता है। रोजाना की जीवन शैली में आयुर्वेदिक उपाय जैसे खाने में इम्यूनिटी बढ़ाने वाली जड़ी बूटियाँ और मसाले शामिल करना, प्राणायाम करना और प्राकृतिक उपचारों के इस्तेमाल आदि से खांसी और जकड़न को कम करने में मदद मिल सकती है। यदि आप अस्वस्थ हैं और आपको सामान्य सर्दी खांसी या वायरल बुखार के लक्षण महसूस हो रहे हैं तो आपको तुरंत डॉक्टर से जांच करवाने की सलाह दी जाती है। लेकिन अगर आप किसी वजह से डॉक्टर के पास नहीं पहुंच पा रहे हैं तो आप ठीक होने के लिए कुछ घरेलू उपचार आजमा सकते हैं। तुलसी का काढ़ा। जब गले की खराश से बचने की बात आती है तो तुलसी का काढ़ा किसी चमत्कारिक अमृत से कम नहीं है। इस कमाल के काढ़े को उबलते पानी में कुछ तुलसी के पत्ते, अदरक और गुड़ डालकर घर पर ही बनाया जा सकता है। इन जड़ी बूटियों को तब तक उबालें जब तक ये अपना रस न छोड़ दें और तुरंत राहत पाने के लिए इसे पिए। यह सर्दी खांसी से राहत दिलाने के लिए अद्भुत काम करता है। अदरक का काढ़ा। अदरक में सूजन रोधी गुण होते हैं जिस वजह से केवल अदरक का काढ़ा भी काफ़ी लाभदायक होता है। यह गले में सूजन को कम करने और सर्दी खांसी के लक्षणों से राहत दिलाने में मदद कर सकता है। इसे तैयार करने के लिए उबलते पानी में ताज़ा अदरक के कुछ टुकड़े डालें और इसे कुछ मिनट के लिए डूबा रहने दें। अधिक लाभ के लिए आप इसमें शहद और नींबू भी मिला सकते हैं। खांसी और जुकाम से जल्दी ठीक होने के लिए इसे रोज पिए। मुलेठी का पानी। मुलेठी की प्राकृतिक मिठास की वजह से इसे स्वीट वुड या मीठी लकड़ी के रूप में भी जाना जाता है। इसमें खांसी के इलाज के लिए सभी प्रभावी आयुर्वेदिक गुण हैं। मुलेठी पाउडर आपके वायु मार्ग के अंदर जमे जिद्दी बलगम को पतला और ढीला करने का काम करता है। यह कमाल की जड़ी बूटी गले में खराश, खांसी और सांस की नाली में ज़्यादा बलगम को बनने से रोकने में सहायक है। इसका उपयोग न्यूट्रीलाइट कंपनी अपने हर्बल प्रोडक्ट को बनाने में उपयोग करती है जो खांसी को दूर करने में काफ़ी सहायक होती है। खांसी जैसे लक्षणों को कम करने के लिए बस 1 गिलास गर्म पानी और 1 टैबलेट बसाखा मुलेठी सुबह और शाम आप गर्म पानी के साथ लेते हैं तो आपको खांसी में काफ़ी मदद मिलती है। हल्दी वाला दूध। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हल्दी में सूजन रोधी गुण होते हैं जो इम्यूनिटी को बढ़ावा देने में मदद करते हैं। सोने से पहले 1 गिलास गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी मिलाकर पीने से शरीर में दर्द के साथ साथ सर्दी के लक्षण से भी राहत मिलती है। आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर सुरसा व शाखा मुलेठी न्यूट्रीलाइट का हर्बल प्रोडक्ट यह आयुर्वेदिक औषधि है जिसमें सूजन कम करने वाले, बलगम को पतला कर व निकालने वाले व सांस देने में आराम देने वाले गुण युक्त जड़ी बूटियाँ मिश्रित होती हैं। यह सूखी एवं बलगम युक्त खांसी दोनों में बहुत लाभकारी है। दूसरे कफ सिरप के मुकाबले सुरसा व शाखा मुलेठी जो न्यूट्रीलाइट का हर्बल प्रोडक्ट है यह बहुत ही लाभकारी होता है आपके खांसी में।